नमस्कार, मैं हूं वसीम अकरम। हाजिर हूं मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIB इंडिया न्यूज पर। हरदोई जिले के शाहाबाद नवीन गल्ला मंडी के पास स्थित सहकारी बैंक शाखा प्रबंधक उपेंद्र राणा की मनमानी की वजह से उपभोक्ताओं को खून के आंसू रोने पर मजबूर होना पड़ रहा है। बैंक के खातेदारों को भुगतान के लिए 1 महीना चक्कर लगवाने के बाद भुगतान नहीं किया जा रहा है और मैनेजर साहब चारपाई पर आराम से खर्राटे भर रहे होते हैं। बैंक के सामने एकत्रित भीड़ एक दिन की नहीं बल्कि करीब 1 महीने से इसी तरह देखी जा रही है। ग्रामीणों की शिकायत है कि शाखा प्रबंधक समस्त स्टाफ के साथ अंदर से दरवाजे बंद कर लेते हैं और उपभोक्ता भुगतान की आस में बाहर बैठा रहता है। बैंक के बंदी का समय होते शाखा प्रबंधक मैं स्टाफ के साथ बाहर निकल जाते हैं और ये कहते हैं कि कल तुम्हारा भुगतान होगा। दूर दराज से बैंकों से पैसे लेने आए उपभोक्ताओं ने बताया कि पैसे का भुगतान न होने की वजह से उनको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। किसी को अपने बच्चे की फीस के लिए पैसों की जरूरत है तो कोई किसी को अपने घर के खर्चे के लिए जरूरत है। वही बैंक के अंदर शाखा प्रबंधक चारपाई पर आराम फरमा रहे थे। इस बारे में जब शाखा प्रबंधक से बात की गई तो उन्होंने किसी भी बात का जवाब देना मुनासिब नहीं समझा। वहीं उपभोक्ताओं में इसको लेकर आक्रोश देखने को मिल रहा है। 3 महीने दौड़ रहे हम करा रहे अपने कंपनी करा लें और पैसे मिलते नहीं है। बहुत दिक्कत है। हम 3 दिन आते हैं, मम्मी आती है, मेरा भाई आता है, हम आते हैं। कौन सी बैंक में पैसा नहीं मिल रहा है आप लोगों को? बैंक में बैंक के पास पैसा है। अभी परसों वाले दिन 15 लाख रुपए आया है, लेकिन बैंक देना नहीं चाहती है। आप जनता को पैसा दीजिए। जनता यहाँ सुबह से आके पूरा टाइम अपना खराब करती है, आती है, बैठती है, 4-4 दिन 5-5 दिन हफ्ते भर उड़ाते हैं। आप पेमेंट नहीं कर रहे हैं बैंक में। आप काहे के लिए बैठे हो? आपने बैंक इतनी बड़ी क्यों खोल रखी है? महीना हो गया पैसा नहीं मिल रहा। बहुत बच्चे परेशान, हम क्या खाएं, क्या कहाँ से लाएं पैसा नहीं मिल रहा। परेशानी दवा फीस देनी है, बहुत दिक्कतें आ रही है कि सहकारी बैंक में लोगों को पैसा नहीं मिल पा रहा है, लोग पैसे के लिए परेशान हो रहे हैं। सर मत करें, मेरी दिक्कत है। आप समझिए, आप मेरी बात तो समझिए सर। इतना सर बता दीजिए कारण क्या है सर, क्यों सर पैसा नहीं मिल रहा लोगों को? अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही स्क्रीन पर दिख रही घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें।